ବର୍ତ୍ତମାନର ବଡ଼ ଖବର ପାଣିପାଗକୁ ନେଇ ବଡ଼ ସୂଚନା ମାଡ଼ି ଆସୁଛି ବାତ୍ୟା। ବାତ୍ୟାକୁ ନେଇ ସଦ୍ୟତମ ରିପୋର୍ଟ। ଉପକୂଳ ମୁହାଁ ହେଉଛି ବାତ୍ୟା, ହାଇ ଆଲର୍ଟ ଜାରି। ରାଜ୍ୟରେ ଆଜି ରାତିରୁ ବଦଳିଯିବ ପାଗ। ଏସବୁ ଜିଲ୍ଲାରେ ଆସନ୍ତା 3 ଦିନ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ପ୍ରବଳ ବର୍ଷା ପବନ ନେଇ ସତର୍କ ସୂଚନା ଜାରି। ହ୍ୟାଲୋ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ମୁଁ ଶକ୍ତି ଆଉ ଆପଣ ଦେଖୁଛନ୍ତି ନରସିମା କ୍ରିଏସନ୍ସ ପ୍ରେଜେଣ୍ଟ। ତେବେ ଏହାକୁ ନେଇ କ'ଣ ରହିଛି ଡିଟେଲ୍ସ ଇନଫର୍ମେସନ୍ ଆଜିର ଭିଡ଼ିଓରେ ଜାଣିପାରିବେ। ଓଡ଼ିଶାର କେଉଁ କେଉଁ ଜିଲ୍ଲାରେ ବାତ୍ୟାର ପ୍ରଭାବ ରହିଛି, କେଉଁ କେଉଁ ଜିଲ୍ଲାରେ ପ୍ରବଳ ବର୍ଷା ପବନର ସତର୍କ ସୂଚନା ଜାରି କରାଯାଇଛି, କ'ଣ ରହିଛି ବାତ୍ୟାକୁ ନେଇ ଲାଟେଷ୍ଟ ଅପଡେଟ୍ ଇନଫର୍ମେସନ୍ ଆଜିର ଭିଡ଼ିଓରେ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ତଥ୍ୟ ପାଇପାରିବେ। ତ ତା ପୂର୍ବରୁ ভিডিও গোটে লাইক করন্তু, যদি পারুଛନ୍ତି আপনার সাংসাথী মানুষ ভিডিওটিকে সেয়ার করনিয়ন্তু। যদি ফ্রেন্ডস আপনার আমার এই চ্যানেলে নূয়া হি ভিডিও দেখুଛନ୍ତି পূর্বর কেবে বি আমার এই চ্যানেল কু সবসক্রাইব করনা তেবে নিহাতি চ্যানেল কু সবসক্রাইব করা সহিত পাখে আসুয়া বেল আইকন কু বজায় রাখি। তেবে চলিত বর্ষর প্রথম সাইক্লোনিক ঝড় আসানি বিষয়ে সতর্ক সূচনা জারি করে যাইছি। বঙ্গোপসাগর দক্ষিণ পূর্ব ভাগরে এক লঘুচাপ অঞ্চল সৃষ্টি হয়েছে বলে পাণিপাগ বিভাগ কইছে। यार प्रभाव में आंडामान और निकोबर द्वीपपुंजर केतक स्थान में प्रबल वर्षा होबार पूर्वानुमान करिछि पाणीपाग विभाग। तेबे निकोबर द्वीपपुंजरे प्रबल वर्षा होबार पूर्वानुमान करा जायछि। भारतीय पाणीपाग विभाग बुलेटिन अनुसार दक्षिण पूर्व बंगोपसागर और दक्षिण आंडामान सागर में सृष्टि होइथवा लघुचाप अंचल पूर्व उत्तर पूर्व दिग को गति करिबो एवं आज राति सुधा अधिक शक्ति संचय करने सहित आसंता काली साइक्लोनिक झड़ आसानी हेबार संभावना रही। तेबे पाणीपाग विभाग कहिछि जे आसंता काली सकाळ सुधा किंबा मध्याह्न सुधा लघुचाप क्षेत्र एक साइक्लोनिक झड़ रे परिणत हेबार संभावना रही। यार प्रभाव में आज राति आंडामान एवं निकोबर द्वीपपुंज में अधिकांश स्थान में मध्यमरू प्रबल वर्षा एवं वज्रपात विषय पाणीपाग विभाग चेतावनी देइछि। तेबे साइक्लोनिक झड़ जो आंडामान एवं निकोबर द्वीपपुंजर निम्न अंचल में बन्या परिस्थिति और जलस्तर बढ़िबार संभावना यथेष्ट वृद्धि पाइछि। तेबे गतकाली बुलेटिन रे पाणीपाग विभाग कहिछि जे एहा परे आसानी बात्या प्राय उत्तर उत्तर पूर्व दिग को गति करिबो एवं दिने 2 दिन भितर उत्तर म्यांमार दक्षिण पूर्व बांग्लादेश उपकूल में पहुंचीबो। हाई अलर्ट पर विपर्यय परिचालना विभाग पक्षरु स्थितिर मुकाबला पई प्रस्तुति आरंभ होइछि। साइक्लोनिक झड़ आसानी आंडामान एवं निकोबर द्वीपपुंज में पहुंचो बोली आशा कर निम्न अंचल को लोकों को स्थानांतर करने सहित स्थितिर मुकाबला पई प्रशासन आवश्यक व्यवस्था करिछि। तेबे प्रशासन प्रस्तुतिर समीक्षा कर जाउछे एवं समस्त प्रभावित आशंका अंचल लोकों को स्थानांतरित करी आश्रय देवा पई अस्थायी शिविर निर्माण कार्य आरंभ होइछे। आश्रय स्थल में पर्याप्त परिमाण खाद्य जल एवं अन्यान्य मौलिक सुविधा सुनिश्चित करने को निर्देश जारी होइछे। खराब पाग को दृष्टि रखी समुद्र को माछ धरी न जावाई मत्स्यजीवी को परामर्श दि जाइछि एवं सतर्क सूचना जारी कर जाइछि। तेबे मत्स्यजीवी मानक आंडामान सागर एवं दक्षिण पूर्व बंगोपसागर में प्रवेश न करने को सतर्क सूचना जारी होइछे। सेहीपरि शिपिंग सेवा को तुरंत स्थगित रखा निर्देश दि जाइछे। सेहीपरि आज आसंता 3 दिन जाए राज्यर विभिन्न स्थान में हल्कारु मध्यम धरणर वर्षा होई पारे। किछि स्थान में प्रबल वर्षा पवन मध्य होई पारे बोली पाणीपाग विभाग सतर्क सूचना जारी करिछि। तेबे आगामी 4 ରୁ 5 दिन तापमात्रा रे विशेष परिवर्तन हेबनी। जलीय बाष्पपूर्ण वायु उत्तप्त मंडल संस्पर्श आसवा द्वारा किछि अंचल में घड़घड़ी सह हल्का वर्षा होई पारे। तेबे एथिपाई गंजाम गजपति रायगड़ा रे मध्यमरू प्रबल वर्षा हेबार संभावना रही। सेहीपरि गंजाम गजपति कंधमाल रायगड़ा मालकानगिरी कोरापुट मयूरभंज केन्दुझर भद्रक और बालेश्वर में प्रबल वर्षा हेबो। सेहीपरि मयूरभंज केन्दुझर ढेंकानाल कंधमाल रायगड़ा मालकानगिरी और कोरापुट रे मध्यमरू प्रबल वर्षा सहित पवन बहिबा सहित किछि जिले में वज्रपातर आशंका रही। तेणु सतर्क रही पाणीपाग विभाग। तेबे एथरा बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना माड़ी आसुछि बात्या आसानी को नहीं सतर्क घंटी हाई अलर्ट जारी। सतर्क रुहंतु एवं सुरक्षित रुहंतु। तेबे आगको याकु नहीं अधिक डिटेल्स इनफॉरमेशन पाई आम चैनल सहित जोड़ी रहंतु। तो फ्रेंड्स पुणी देखाबो आगामी एक नवा वीडियो रे। से पर्यंत थैंक यू, टेक केयर, जय जगन्नाथ, जय भारत।